हेलो एंड वेलकम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल मिस्टर आने। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि डाइकिन कंपनी 2021 में तरह तरह के एसी लॉन्च करने वाला है। तो मैं यही चाहूंगा, अगर आप डाइकिन एसी को परचेज करना चाह रहे हो तो ये मौका बहुत अच्छा है। इस समय में आप इस एसी को परचेज कर सकते हो, काफी फायदा मिलेगा आपको। और ये जो एसी है गाइस, ये बहुत बढ़िया एसी है। अगर आप इसको एक बार भी इस्तेमाल करते हो तो काफी फायदे में रहोगे। तो तीन तरह का एसी इसमें अभी लॉन्च होने वाला है, डाइकिन एसी 1.5 टन का, और उसका मैं पूरा डिटेल इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा। एंड गाइस, उससे पहले मैं ये चाहता हूं कि डाइकिन कंपनी का जो बैकग्राउंड है आप उसको जान लो, ताकि आप कल दिन क्या होता है कि अगर आप इसके बारे में कुछ नॉलेज वगैरह चीज रहेगा तो आपको उसमें क्या होगा कि ध्यान में रहेगा। ठीक है, तो मैं यही चाहूंगा आप लोगों को डाइकिन कंपनी के एसी के बारे में तो मैं बताऊंगा जो 3 को लॉन्च होने वाले, उससे पहले कुछ डिटेल दे देता हूं ताकि आप लोगों के लिए फायदा रहे। ठीक है, तो चलिए टाइम वेस्ट ना करते, वीडियो को शुरू करते हैं। एंड गाइस, अगर वीडियो पसंद आता है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं ये बताना चाहूंगा, डाइकिन कंपनी जो है ये काफी पुराना कंपनी है और हमारे इंडिया में अच्छा खासा इनका सेल रहा है हमेशा शुरू से ही, और अभी भी इनका सेल अच्छा खासा है एयर कंडीशन के मामले में। ठीक है, अब मैं आप लोगों को ये बता देता हूँ कि ये जो डाइकिन कंपनी है, इनका जो प्रोडक्ट है वो काफी सारा है, लेकिन मैं आप लोगों को एसी के बारे में बताना चाहूंगा। एसी जो इनका लॉन्च होता है वो स्प्लिट विंडो, कैसेट एसी, टावर एसी एंड गाइस है, वीआर, बहुत तरह तरह का एसी इनका लॉन्च होता है हमारे इंडिया में ही, और अच्छा खासा इनका सेलिंग होता है। 2018 का बात करेंगे तो 2018 में इन्होंने 6.606 बिलियन का रेवेन्यू किया था, जो काफी बेहतर है। काफी कंपनी के मामले में इतना अच्छा खासा इनका कमाई हुआ था, और मैं ही चाहूंगा कि इनका अच्छा प्रोडक्ट है, इनका सेल हमेशा अच्छे ही तरीका से हो। ठीक है, अब मैं आप लोगों को बता देता हूँ इनका जो हेड क्वार्टर है वो कहाँ पे है। आपको तो आगे मैं वीडियो में बताऊंगा कि कौन कौन सा एसी लॉन्च होने वाला है, 3 तरह का एसी लॉन्च होने वाला है। उससे पहले मैं यही चाहूंगा कि आप लोगों को कुछ डिटेल मिल जाए ताकि आप लोग के लिए बेहतर हो। ठीक है, डाइकिन कंपनी के बारे में तो इसका जो हेड क्वार्टर है फ्रेंड्स, ये हेड क्वार्टर आपको उमेदा सेंटर बिल्डिंग ओसाका जापान में है इनका हेड क्वार्टर, जो कि वहीं से सिस्टम वगैरह सब जो है मेंटेन होते रहता है। अब मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि ये जो एसी इन्होंने एसी जो अपना लॉन्च करते हैं वो किन किन देशों में इनका सप्लाई होता है। तो सबसे पहले जो आता है वो यूनाइटेड स्टेट आता है, उसके बाद ईस्ट एशिया आता है, उसके बाद साउथ अफ्रीका आता है, ऑस्ट्रेलिया आता है, और हमारे इंडिया आता है। इस तरह से बहुत से देश है जो कि वहां पर अब इनका एसी लॉन्च होता है, और वहां पर भी अच्छा खासा वर्क होता है और अच्छा खासा ये पैसा जनरेट कर रहे हैं। ठीक है, इन देशों में। एंड गाइस, अब हम लोग बात कर लेते हैं जो अभी लॉन्च होने वाला है एसी, उस एसी के बारे में। ठीक है, अभी जो फ्रेंड्स लॉन्च होने वाला है वो एसी वो काफी बेहतर एसी है। उस एसी में ये आपको बेनिफिट ये चीज आपको देखने को मिलेगा, सब इन्वर्टर एसी। सबसे पहले ये बताना चाहूंगा आप लोगों को, और उस एसी में आपको देखने को ये मिला है कि इसका जो कंप्रेसर रहेगा वो पूरा साउंडलेस कंप्रेसर आपको देखने को मिल जाता है। मतलब कि जब ये जैसे कि कंप्रेसर का जो साउंड रहता है वो आपको जरा से भी देखने को नहीं मिलेगा, जो कि काफी बेहतर बात है और काफी अच्छा बात है। और ये जो एसी जो है 1.5 टन का, इसमें बहुत ज्यादा प्राइस भी इसका नहीं रहेगा, बहुत कम प्राइस आपको देखने को मिल जाएगा इस एसी में, जो कि काफी बेहतर है हम लोग के लिए, क्योंकि गर्मी का सीजन तो आ चुका है, हम लोग एसी लगाएंगे अपने घरों में। लेकिन मैं यही चाहूंगा कि आप लोग जब एसी लेने जा रहे हो तो मार्केट में बहुत तरह के तो एसी मिल जाएगा आपको, लेकिन ये जो एसी है डाइकिन कंपनी, ये काफी बेहतर एसी मैं आप लोगों को बता देता हूँ, क्योंकि इसका जो कंडेंसर आपको देखने को मिलता है आउटडोर में, वो प्योर कॉपर कंडेंसर आपको देखने को मिल जाता है, जो काफी बेहतर है। क्योंकि एल्युमिनियम कंडेंसर अगर रहेगा तो क्या होगा, कुछ साल में ही आपका लीकेज का प्रॉब्लम आ जाएगा और उसमें अच्छा खासा आपका खर्च लग जाएगा। तो मैं यही चाहूंगा, अगर आप एसी परचेज करना चाहो डाइकिन कंपनी के एसी परचेज करो, और डाइकिन कंपनी अपना गारंटी देता है कंडेंसर का मामला है, प्योर कॉपर कंडेंसर आपको देखने को मिलेगा उस एसी में। ठीक है, एक बात और मैं आप लोगों को बताना भूल ही गया फ्रेंड्स, ये जो डाइकिन कंपनी है वो वर्ल्ड लीडिंग ब्रांड का खिताब भी ये जीत चुका है, जो काफी बेहतर है। जान सकते हो वर्ल्ड लीडिंग ब्रांड का खिताब इनके पास है, जो कि कोई कंपनी के पास हो तो उनके तो भाई खुशी का बात ही कुछ और रहता है। ठीक है, अब मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि वो 3 एसी कौन कौन सा है। तो सबसे पहले जो 1.5 टन का वो एसी आपको डाइकिन कंपनी का मिल जाएगा, वो आपको देखने को मिलेगा 34,690 रुपए इसका प्राइस है, और ये आपको अभी 2021 में ही लॉन्च होने के बाद आपको देखने को मिल जाएगा, जो कि काफी बेहतर है। ये आपको 3 स्टार का रेटिंग का है। एंड गाइस, अब हम लोग बता देते हैं 4 स्टार रेटिंग का। 4 स्टार का रेटिंग का जो आपका एसी देखने को मिलेगा वो आपको 37,000 कुछ रुपीज में मिलेगा, जैसे 37,637 का प्राइस है, उतना में आपको देखने को मिल जाता है। 4 स्टार का रेटिंग का आपको देखने को मिल जाएगा। ठीक है, एंड गाइस, अब मैं आप लोग को बता देता हूँ जो तीसरा एसी है वो आपको 5 स्टार का रेटिंग का देखने को मिल जाएगा, और इसका 44,300 कुछ इसका प्राइस है, जो काफी ज्यादा नहीं है, कम ही है और काफी बेहतर है। एक बार इसको यूज करेगा तो आपको समझ में आएगा। तो ये 3 एसी था, 3 स्टार, 4 स्टार और 5 स्टार, इस टाइप का अभी लॉन्च होने वाला है, जो कि प्राइस भी ज्यादा नहीं है, कम प्राइस में वो काफी बेहतर बेनिफिट मिलेगा। एंड गाइस, मॉडल वगैरह जो है वो मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, लिखा हुआ है, आप डिस्क्रिप्शन में आप जाकर के चेक कर सकते हो मॉडल वगैरह कौन कौन सा है।
तो यही डिटेल के बारे में मुझे बताना था फ्रेंड्स। अगर वीडियो पसंद आता है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय फ्रेंड्स।